अगर न्यूक्लियर बॉम्ब गिरा तो फ्रिज के अंदर छुपना सही रहेगा? एक्चुअली फ्रिज आपको हीट और रेडिएशन से थोड़ी प्रोटेक्शन दे सकता है, लेकिन अगर ब्लास्ट 5 माइल्स के अंदर हुआ तो ब्लास्ट तुम्हें सीधा उड़ा के लखनऊ के सबसे ट्रस्टेड रिफर्बिश्ड हब टेक पॉइंट पर ले जाएगा, जहां प्राइस का ब्लास्ट ऐसा है कि आपको प्रीमियम और हाई एंड लैपटॉप्स मिलेंगे एकदम ब्रांड न्यू कंडीशन में। चाहे गेमिंग हो, एडिटिंग या ऑफिस वर्क, यहाँ हर ब्रांडेड मॉडल अवेलेबल है, वो भी ऐसी अनबीटेबल प्राइस पर जो पूरे नाजा मार्केट में नहीं मिलेगी। अब सर्वाइवल के लिए फ्रिज नहीं, परफॉर्मेंस के लिए टेक पॉइंट चुनिए। विजिट करिए टेक पॉइंट, लोकेशन नाजा मार्केट, हजरतगंज, लखनऊ।